Hello students, my name is Rajvinder Kaur and I'm going to take the pledge. I commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behaviors, to always wear a mask, face cover especially when in public places, to maintain a minimum distance of 6 feet from others, to wash my hand frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win this fight against COVID-19. Okay, so 6th class student, in previous AV we read the first chapter about generation of computers. Now we are going to start the second section, that is types of computers. So computers are divided into various categories on the basis of their size, speed, processing power and price. The various categories are microcomputers, mini computers, mainframe computers, supercomputers, mobile computers, game console and embedded computers. So in this AV we are going to read about these computers. So computers are divided on the basis of their size, as in previous stages the computers were very huge, their size were about a room. So according to the generations, by the generation passing unka size jo hai wo kam hota gaya, unki speed zyada hoti gayi aur unke power mein bhi badhotri hui aur unke price bhi accordingly. Kai computers ke price jo hain wo bahut high hain, kuch ke bahut low hain. Aaj bhi hum jab laptop khareedne jayenge to kuch laptops ke price unki technology ke according bahut high honge, kuch ke low to nahi honge but medium ke zarur honge. So let's read the types of computer. First is microcomputers. So microcomputers are computers that work on a single microprocessor. A microprocessor is a computer processor in which all the components are a part of a single integrated circuit, that is chip. So microcomputers kya hai, wo ek single microprocessor pe kaam karte hain. To microprocessor kya hai, computer processor hai jis pe सारे जो कंपोनेंट्स होते हैं वो एक सिंगल इंटीग्रेटेड सर्किट एक चिप पे ऊपर लगे हुए होते हैं. अ माइक्रो कंप्यूटर इज़ यूज्ड बाय अ सिंगल पर्सन एट अ टाइम, एक पर्सन उसको एक ही टाइम पे यूज़ कर सकता है. डेस्कटॉप कंप्यूटर और पर्सनल कंप्यूटर दैट आर योर पीसीज यूज्ड इन ऑफिस, स्कूल्स, होम्स एंड सो ऑन आर माइक्रो कंप्यूटर. जो हम नॉर्मल पीसीज यूज़ करते हैं घर पे या डेस्कटॉप कंप्यूटर यूज़ करते हैं, स्कूल में अपने लैब में जो कंप्यूटर देखे हैं वो, जो ऑफिस में कोई कंप्यूटर होते हैं वो किसकी एग्जांपल्स हैं, माइक्रो कंप्यूटर्स की. डेल, एप्पल, एचपी एंड आईबीएम आर सम मैन्युफैक्चरर्स ऑफ कंप्यूटर्स. दीज आर द कंपनीज जो इन कंप्यूटर्स को बनाती हैं. कौन कौन सी, डेल, एप्पल, एचपी एंड आईबीएम. तो यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल्स दी हुई हैं वेरियस कंप्यूटर्स दैट आर माइक्रो कंप्यूटर्स. पर्सनल कंप्यूटर जो ऐसे होते हैं जिनमें एक सीपीयू होता है, कीबोर्ड, माउस, आप उसके साथ यूपीएस या प्रिंटर भी अटैच कर सकते हैं. एक लैपटॉप, उसमें भी माइक्रो प्रोसेसर जो है वो लगे हुए होते हैं. एक टैबलेट में भी माइक्रो प्रोसेसर्स होते हैं. ओके, देन नेक्स्ट इज मिनी कंप्यूटर्स. मिनी कंप्यूटर हैव मोर प्रोसेसिंग पावर देन माइक्रो कंप्यूटर. दे हैव मोर मेमोरी एंड कैन देयरफॉर स्टोर मोर देन माइक्रो कंप्यूटर्स. A large number of input and output devices can be attached to a mini computer. CDC 1700 and HP 3000 are example of mini computer. So जो mini computer होते हैं वो कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं. उनकी जो processing power है वो micro computer से ज़्यादा होती है, उनकी memory micro computer से ज़्यादा होती है. वो ज़्यादा data store कर सकते हैं, उनमें के साथ input devices एक से ज़्यादा attach हो सकती हैं और so as the output. ओके, देन नेक्स्ट इज मेन फ्रेम कंप्यूटर्स. मेन फ्रेम कंप्यूटर्स आर वेरी लार्ज एंड एक्सपेंसिव कंप्यूटर्स. दीज कंप्यूटर्स हैव अ वेरी लार्ज मेमोरी एंड कैन स्टोर इवन मोर डेटा एज कम्पेयर टू मिनी कंप्यूटर्स. मोर देन 100 यूजर कैन बी कनेक्टेड थ्रू अ मेन फ्रेम कंप्यूटर्स. सो मेन फ्रेम कंप्यूटर हैं वो ऐसे दिखते हैं. ओके, रेफर फिगर 1.15. ठीक है, मेन फ्रेम कंप्यूटर्स वो साइज़ में बहुत बड़े हैं और बहुत ही एक्सपेंसिव हैं, उनका प्राइस बहुत ज़्यादा है. क्यों, क्योंकि उनकी मेमोरी भी ज़्यादा है और उनकी जो स्पीड है
प्रोसेसिंग स्पीड एज़ कम्पेयर टू मिनी कंप्यूटर ज़्यादा है। मोर देन 100 यूज़र कैन कनेक्ट थ्रू अ मेन फ्रेम कंप्यूटर। इस कंप्यूटर के साथ मोर देन 100 यूज़र्स हैं वो कनेक्ट कर सकते हैं। दे कैन कैरी आउट अ नंबर ऑफ टास्क फॉर मैनी पीपल एट द सेम टाइम। वो एक टाइम पे कई टास्क कर सकते हैं। कितने? एग्जीक्यूटिंग बिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड। वो बिलियन इंस्ट्रक्शंस को पर सेकेंड में एग्जीक्यूट कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं। दे आर मोस्टली यूज इन बिग हॉस्पिटल्स, एयरलाइंस, बैंक। इनकी कहाँ पर ज़रूरत पड़ती है? हॉस्पिटल्स में, एयरलाइंस में। एयरलाइंस का सिस्टम आपको पता है कितना बड़ा होता है, कौन सी फ्लाइट आ रही है, कौन सी फ्लाइट जा रही है, कितनी टिकट बुकिंग है, उनका सभी डेटा, जो फ्लाइट पे जा चुके हैं उनका डेटा, सारा डेटा रखना पड़ता है। तो वो बैकएंड पे दीज कंप्यूटर्स आर यूज्ड। मेन फ्रेम कंप्यूटर वहाँ पे मेमोरी और स्पीड के मामले में सही बैठते हैं, तो वो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स को यूज़ करते हैं। IBM Z सीरीज़ इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ मेन फ्रेम कंप्यूटर्स। जो IBM की Z सीरीज़ है वो मेन फ्रेम की एग्जाम्पल है। ओके बच्चे, मूव टू नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 13। देन देयर आर योर सुपर कंप्यूटर्स। सुपर कंप्यूटर्स कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। देखो ये पूरे रूम में फैले हुए हैं। ओके, सुपर कंप्यूटर्स आर मोस्ट पावरफुल इन टर्म्स ऑफ प्रोसेसिंग स्पीड एंड मेमोरी। ये बहुत पावरफुल है स्पीड के मामले में और मेमोरी के मामले में भी, क्योंकि इनकी मेमोरी मेन फ्रेम से भी ज़्यादा होती है और स्पीड भी मेन फ्रेम से ज़्यादा होती है। दे कैन एग्जीक्यूट ट्रिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शंस पर सेकेंड। मेन फ्रेम में हमने क्या रीड किया था? दैट दे कैन एग्जीक्यूट बिलियन ऑफ इंस्ट्रक्शंस, बट यहाँ पे ट्रिलियन ऑफ इंस्ट्रक्शंस दे कैन प्रोसीड इन 1 सेकेंड। दे आर वेरी एक्सपेंसिव। दीज आर यूज्ड फॉर साइंटिफिक रिसर्च, वेदर फोरकास्टिंग, अंडरग्राउंड स्टडीज, एयरक्राफ्ट डिजाइनिंग एंड सो ऑन। सो ये एक्सपेंसिव बहुत हैं, तो इनकी जो ज़रूरत है वो भी बड़े बड़े कामों के लिए पड़ती है, जैसे कि साइंटिफिक रिसर्च के लिए। जो रिसर्चर्स हैं उनको बहुत ज़्यादा मेमोरी और स्पीड वाले कंप्यूटर्स की ज़रूरत पड़ती है। वेदर फोरकास्टिंग में भी मेन सुपर कंप्यूटर्स यूज़ होते हैं। एयरक्राफ्ट डिज़ाइनिंग में भी सुपर कंप्यूटर्स हैं वो यूज़ होते हैं। क्रे 1 एंड IBM's ब्लू जीन और एल आर एग्जाम्पल्स ऑफ सुपर कंप्यूटर। दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ यूर सुपर कंप्यूटर्स। नेक्स्ट, मोबाइल कंप्यूटर्स। मोबाइल कंप्यूटर्स आर द स्मॉलेस्ट कंप्यूटर डिज़ाइन टू बी कैरीड अराउंड बाय देयर यूज़र्स। मोबाइल कंप्यूटर जो छोटे कंप्यूटर होते हैं जिनको यूज़र नॉर्मली कैरी करता है अपने साथ। दे कैन बी टेकन फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, सो दे आर पोर्टेबल। उनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। दे आर यूज़र फ्रेंडली, लाइट वेट एंड वेरी कन्वीनियंट। वो यूज़र फ्रेंडली, उनकी जो टेक्नोलॉजी है वो नॉर्मल पर्सन भी आराम से उसको यूज़ कर सकता है। नेटबुक्स, ई बुक रीडर्स, टैबलेट, स्मार्टफोन, PMC एंड सो ऑन आर सम टाइप्स ऑफ मोबाइल कंप्यूटर। सो दीज आर दी एग्जाम्पल्स जो मोबाइल कंप्यूटर्स की हैं। फर्स्ट इज़ नेटबुक। अ नेटबुक इज़ अ लो पावर नोटबुक कंप्यूटर दैट इज़ स्मॉलर देन अ लैपटॉप। इट यूजली डज नॉट हैव अ DVD ड्राइव। द ASUS EPC इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ अ नेटबुक। सो नेटबुक क्या है? एक लो पावर नोटबुक है। लैपटॉप से इसका साइज़ जो है वो छोटा है, इसमें कोई DVD ड्राइव नहीं होती है। सो दिस इज़ अ एग्जाम्पल ऑफ नेटबुक। ई बुक रीडर। एन ई बुक रीडर इज़ अ स्मॉल हैंड हेल्ड डिवाइस। यू कैन यूज़ इट टू रीड ई बुक्स और अदर डिजिटल मीडिया। पेपर वाइट किंडल इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ एन ई बुक रीडर। यहाँ पे देखो पेपर वाइट किंडल की एग्जाम्पल दी हुई है फिगर 1.17 में। सो ई बुक से ही पता लगता है कि हम ऑनलाइन बुक्स रीड करेंगे। तो ये एक डिवाइस है, हैंड हेल्ड, दैट मीन्स कि आप उसको एक अपने हाथ में पकड़ सकते हो, ठीक है। यू कैन यूज़ इट टू रीड ई बुक्स। ई बुक्स दैट मीन्स जो डिजिटल बुक्स हैं आप उनको रीड करने के लिए इसको यूज़ कर सकते हो, और अदर डिजिटल मीडिया चाहे वो आर्टिकल्स हो, कोई पैराग्राफ हो, ठीक है, उनको रीड करने के लिए ई बुक रीडर यूज़ होता है। देन देर आर योर टैबलेट्स। एवरी वन नो वट टैबलेट इज़। अ टैबलेट आर पोर्टेबल कंप्यूटर दैट यूज अ टच स्क्रीन एंड कम विदाउट अ कीबोर्ड एंड माउस। एप्पल्स आईपैड, माइक्रोसॉफ्ट सर्फेस आर एग्जाम्पल ऑफ टैबलेट्स। तो टैबलेट्स के बारे में पता है कि वो कंप्यूटर्स ही होते हैं, लेकिन साइज़ उनका स्मॉल होता है, आप उनको कैरी कर सकते हो अपने हैंड्स में, और टच स्क्रीन होते हैं वो, उनके साथ कोई कीबोर्ड या माउस अटैच नहीं होता है। दीज आर द एग्जांपल्स। देन देर आर योर स्मार्टफोन्स। सभी के पास स्मार्टफोन्स अभी हैं, सभी उनको यूज़ कर रहे हैं। सो स्मार्टफोन इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ मोबाइल फ़ोन एंड कंप्यूटर सिस्टम। वो मोबाइल फ़ोन और कंप्यूटर सिस्टम का कॉम्बिनेशन है।
यू कैन यूज़ अ स्मार्टफोन टू चेक योर ईमेल, बुक अ टिकट, लोकेट प्लेसेस और शॉप ऑनलाइन. दीज ऑल थिंग्स यू आर यूजिंग राइट नाउ इन योर फोन्स. ओके, यू कैन चेक योर ईमेल्स, टिकट बुकिंग इज पॉसिबल, लोकेट प्लेसेस बाय यूजिंग द GPS टेक्नोलॉजी और शॉप ऑनलाइन. देर आर वेरियस वेबसाइट्स दैट यू कैन शॉप ऑनलाइन फ्रॉम. देन PMP, पोर्टेबल मीडिया प्लेयर, इज एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस दैट स्टोर्स एंड प्लेज ऑडियो, इमेजेस, वीडियोज एंड सो ऑन. सो पोर्टेबल मीडिया प्लेयर है आपका एक छोटा सा डिवाइस होता है जो कैन कैरी इन योर पॉकेट. ये क्या करता है, ऑडियोज़ को स्टोर करके रखता है, ऑडियो वीडियोज या इमेजेस को. यू कैन वॉच एनीवेयर. ओके स्टूडेंट्स, देन देर आर योर गेम कंसोल्स. अ गेम कंसोल इज़ अ डिवाइस यूज फॉर प्लेइंग कंप्यूटर गेम्स ऑन अ टेलीविजन स्क्रीन. द यूजर प्लेज अ गेम थ्रू द कंट्रोलर विच इज़ हैंड हेल्ड डिवाइस विद बटन्स. माइक्रोसॉफ्ट एक्सबॉक्स, सोनी प्ले स्टेशन, नाइनटेंडो गेम क्यूब एंड नाइनटेंडो वी आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ गेमिंग कंसोल्स. सो बच्चों, आपको तो पता ही होगा कि गेमिंग कंसोल्स क्या होते हैं. यू आर वेल वर्स्ड विद दीज थिंग्स. सो गेमिंग कंसोल एक डिवाइस होता है जिस पे आप टीवी स्क्रीन के ऊपर अपनी गेम को देख सकते हो, और कुछ डिवाइस होते हैं जो आप हाथ में पकड़ के उनको कंट्रोल कर सकते हो. जो मैकेनिज्म होता है, प्लेयर्स होते हैं, उनको आप कंट्रोल कर सकते हो विद योर हैंड्स. और दीज आर सम एग्जांपल्स ऑफ गेमिंग कंसोल्स. देन देयर आर योर एम्बेडेड कंप्यूटर्स. अ कंप्यूटर दैट इज इंटीग्रेटेड इनटू अनदर डिवाइस इज कॉल्ड एन एम्बेडेड कंप्यूटर. सो एक कंप्यूटर जो दूसरे डिवाइस में लगाया जाता है उसको एम्बेडेड कंप्यूटर बोलते हैं. इट परफॉर्म अ स्पेसिफिक फंक्शन ऑफ दैट डिवाइस. इट इज़ आल्सो रेफर्ड एज माइक्रो कंट्रोलर. ये उस जो आपकी जिस मशीन में इसको लगाया गया है उसके फंक्शंस को ये कंट्रोल करता है, और इसको माइक्रो कंट्रोलर भी बोला जाता है. एम्बेडेड कंप्यूटर्स हैव बीन यूज्ड इन मॉडर्न टीवी सेट्स, मोटर व्हीकल्स, टेलीफोन, डिजिटल कैमराज, वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव्स एंड डिश वॉशर्स. सो एम्बेडेड कंप्यूटर्स का यूज़ कहाँ कहाँ पे होता है, आपके टीवी सेट्स में यूज़ होता है. बाय यूजिंग द रिमोट कंट्रोल यू कैन चेंज द चैनल, सो देयर मस्ट बी अ टेक्नोलॉजी इन देयर. मोटर व्हीकल्स में यूज़ होता है, टेलीफोन्स में यूज़ होता है, वॉशिंग मशीन्स में यूज़ होता है, और डिश वॉशर्स में. आप सिर्फ बटन प्रेस करते हो तो पीछे की टेक्नोलॉजी काम करती है. सो देयर मस्ट बी अ कंप्यूटराइज टेक्नोलॉजी इन दैट. सो वॉशिंग मशीन, डिश वॉशर्स, माइक्रोवेव्स, दे हैव एम्बेडेड कंप्यूटर्स इन इट. ओके, मोर डिवाइसेज दैट एम्प्लॉय एम्बेडेड कंप्यूटर्स आर. अदर डिवाइसेज कौन से हैं जिन पे एम्बेडेड कंप्यूटर्स होते हैं, PDAs, प्रिंटर्स, DVD प्लेयर्स, ATMs, थर्मोस्टैट्स, कैलकुलेटर्स, डिजिटल वॉचेज एंड MP3 प्लेयर्स. सो इन चीज़ों में भी एम्बेडेड कंप्यूटर्स यूज़ होती हैं, कि पीछे एक टेक्नोलॉजी होती है. जैसे आपकी वॉच है, डिजिटल वॉच, उसके पीछे कंप्यूटर ही है जो आपके बटन प्रेस करते हो उस पर तो डेटा शो होता है, डे शो होता है, डेट शो होती है. और अभी जो फिटबिट्स आई हैं उसके ऊपर आपको आपकी जो रेटिंग्स है वो शो हो जाती हैं. सो दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ एम्बेडेड कंप्यूटर्स. सो ये लेट्स रिव्यू आपको रिटर्न असाइनमेंट में आएगा. आई एम गोइंग टू रीड इट फॉर यू. सो गेस हु आई एम. तो उन्होंने बोला कि गेस करो कि मैं कौन हूँ. आई एम अ स्मॉल हैंड हेल्ड इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस फॉर रीडिंग बुक्स. बुक्स रीड करने के लिए स्मॉल हैंड हेल्ड डिवाइस कौन सा था हमने रीड किया है, ई बुक रीडर. ओके, सो ई बुक रीडर इज़ द आंसर. माय अदर नेम इज़ माइक्रो कंट्रोलर. माइक्रो कंट्रोलर के बारे में भी हमने रीड किया था. सो किसका नाम है ये, एम्बेडेड कंप्यूटर्स का. आई एम द स्मॉलेस्ट कंप्यूटर यू कैन कैरी विद यू. मैं एक छोटा सा कंप्यूटर हूँ जिसको आप अपने साथ कैरी कर सकते हो. वट इज़ इट, मोबाइल कंप्यूटर्स. यहाँ पे इसकी एग्जांपल दी हुई है मोबाइल कंप्यूटर्स की. कंप्यूटर डिज़ाइन टू बी कैरिड अराउंड बाय देयर यूजर्स, दे कैन बी टेकन फ्रॉम प्लेस टू प्लेस. दैट मीन्स दे कैन बी कैरिड फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, कैरिड विद यू. सो आंसर इज मोबाइल कंप्यूटर्स. ओके स्टूडेंट्स, इन नेक्स्ट ए वी विल रीड अबाउट टाइप्स ऑफ कंप्यूटर लैंग्वेजेस एंड वर्किंग ऑफ अ ट्रांसलेटर. ओके, सो टिल देन टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ.